ये है हमारा बर्ड्स सेटअप की शुरुआत होती है हमारे बहुत ज़्यादा देसी चिक्स से, जो कि हर टाइम बाहर निकलने के इंतज़ार में हो। उसके बाद आपको ये देखने को मिलेंगे हमारे पिजन और ये एक्सपेरिमेंट, जो कि हमने पिजन के नीचे गाइनाफॉल के अंडे रखे हैं। फिर आपको ये हमारी प्यारी प्यारी गाइनाफॉल नज़र आएंगी। उसके बाद ये बहुत ही प्यारी डक्स। फिर ये वो मुर्गी जो कि कब से अपने अंडों पर अपनी बच्चों के इंतज़ार में बैठी। फिर ये मेरी कैट, जैसे ही मुझे देखती है मेरे पास आ जाती है प्यार करने के लिए। उसके बाद हमारे पास एक टर्की फीमेल है जिसका कि मेल एक्सपायर हो गया। उसके बाद आपको ये रैबिट और इनके बेबीज नज़र आएंगे, जो कि हमें देखने के बाद अपने बिलों में चले जाते हैं। ऐसे ही हमारी सेटअप की अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।